अरे ओ भाई, ये खांसी है या लाउड स्पीकर? 2 मिनट में पूरा बस गूंज गया। गला जल रहा है और खांसी रुकी नहीं रही। रुक। मैं भाप हूँ रे, गर्म पानी से भाप ले। मैं गले और नाक की जकड़न कम करता हूँ और सांस लेना आसान बना देता हूँ। मैं अदरक हूँ रे, मुझे चाय में डाल और गरम गरम पी। मैं गले की जलन कम करता हूँ। मैं शहद हूँ रे, 1 चम्मच मुझे ले और धीरे धीरे खा। मैं गले को आराम देता हूँ।